राजकीय सामाजिक आध्यात्मिक शैक्षणिक शेती विषयक बातम्यांसाठी आदर्श भारत माझा सदैव न्याय हक्कासाठी आपल्या सो। सोबत पनवेलच्या एन आय एफ संस्थेच्या प्रदर्शनात नाविन्यपूर्ण कलाकृतीचा नजराना आंतरराष्ट्रीय दर्जाच्या डिझायनर कनिका बावा यांच्या हस्ते प्रदर्शनाचे उद्घाटन फॅशन डिझाईन आणि इंटरनॅशनल डिझाईन कॉलेज म्हणून आहे जगतात आणि उद्योजक डी कॉलेजमध्ये फॅशन डिझाईन करून आणि इंटरियर डिझाईन कोर्स करून विद्यार्थी आज आपल्या क्षेत्रात नाव कामावत एन ना आय एफ डी परवेश कॉलेजमध्ये विद्यार्थ्यांनी तयार केलेले मदान तसेच पारंपरिक कपडे टाका वस्तूंपासून बनवलेले इंटेरियर तसेच इतर अनेक नाविन्यपूर्ण डिझाईनचे प्रदर्शन व्हायची जे नाव बावीस जून व तेवीस जून सात वाजेपर्यंत हे प्रदर्शन सुरू राहणार आहे या प्रदर्शनाला आवर्जून भेट द्या असे आवाहन सुरिंदर सिंग यांच्यामार्फत करण्यात आलेले असून सुरिंदर सिंग हे एन आय संस्थेचे संचालक आहे Quality. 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 And that I think is very important when you are a fashion designer or an interior designer to create that experience. The person, the client or the customer has to feel different. So you have that X. x factor yes. so this is your a like, concentrated of the trailer of the aesthetic furniture we have a water formation mirror so, mirror form we one i think this chair is the same as the cushion on the other side cushion it chose some the things is ka gain paas hai एवरी टीनेजर और कॉलेज उनको दे रहे हैं ये प्लेटफॉर्म बाहर जब निकलते हैं उनका खुद का लेबल प्राइसिंग वगैरह करने के लिए तो इन अ वे अब देखा जाए तो ये ब्रिलियंट अपॉर्चुनिटी है उनके लिए आगे फ्यूचर के लिए जहाँ पे वो करियर बना सके सेकेंडली वो लोग सब ट्रांसफॉर्मर्स हैं वो एक एक्सपीरियंस ट्रांसफॉर्म कर रहे हैं तो कल अगर एक टेलर देखो कारपेंटर देखो इलेक्ट्रिशियन उनसे अलग हटके इनके पास सोल्यूशन है तो डेफिनेटली कॉलेज उनको ये फुटप्रिंट दे रहा है uh, कि एन आई एफ डी फुट प्रिंट दे रहा है और वेल, uh, कि वो आगे जाके क्या क्या कर सकते हैं क्या पॉसिबिलिटीज हैं क्या एक्सप्लोर कर सकते हैं आई थिंक फैंटेस्टिक अपॉर्चुनिटी ऐसे मतलब तो तो मिलता नहीं है नॉर्मली आप बाहर चले जाते हो फील्ड में फिर आपको आप ढूंढते हो हमको क्या करना है तो वो उनको अभी से कॉलेज में फर्स्ट ईयर से सिखा रहे हैं इच इज अमेजिंग औम है वो एंड उनकी छोटी छोटी चीज़ें जैसे उन्होंने फैशन गार्मेंट्स बनाए कितना ब्यूटिफुल गाउन बनाया कितने टन का कितने पैसे का तो वो सब उनको स्टिचिंग पैटर्न ड्राफ्टिंग वो लोग सब कर रहे हैं दैट इज़ वेरी इम्प्रेसिव एट दिस यू नो स्टूडेंट लेवल सेम वे एक इंटीरियर डिज़ाइन स्टूडेंट एक फर्नीचर बना रहा है वेस्ट से तो बायोफिलिक डिज़ाइन बहुत आजकल ट्रेंडिंग uh, है डेफिनेटली आई थिंक वो इनका विजन बहुत अच्छा है वो उनको इक्विप कर रहे हैं कंप्यूटर ट्रेनिंग के साथ बिकॉज फ्यूचर में AI और जो भी हमको सॉफ्टवेयर है आप उससे रेलिवेंट बनोगे अगर आप वो रेलिवेंट्स नहीं है आपके इंस्टीट्यूट में तो आप उतना आगे जा नहीं सकते आई थिंक दे आर डूइंग अ जॉब कि वो इनकल कर रहे हैं उनके स्टूडेंट्स में कि फ्यूचर के लिए आज से 20 साल बाद वो कैसे तैयार रहें और रेलिवेंट रहे कोई भी कॉलेज हो या कोई भी ऑर्गेनाइजेशन है वो ऑर्गेनाइजेशन तब तक कामयाब नहीं हो सकता है जब तक उसके साथ वाले लोग जो हैं पूरी तरह से डेडिकेटेड नहीं है आप कुछ देर के लिए काम करना और पूरी तरह काम करने में फर्क होता है ये यहाँ मैं इस बात पे मतलब जोर दे के बोलूंगा कि मेरे यहाँ की जो फैकल्टीज है जो टीचर्स हमारे साथ जुड़े हैं आज आचार दस दस साल से वही टीचर्स है और एक हमारा ही डिजाइन कॉलेज है पे फुल टाइम फैकल्टी जिसको बोलते हैं तो जो तो फैकल्टी सुबह दस बजे आता है वो तो शाम को पाँच बजे यहीं पर रहता है

मुझे ऐसा लगता है कि हर चीज को आपको बेचना आना तो उसका सबसे अच्छा है कि पे बेचना ये मतलब है कि कल को अपने पैर पे खड़े होना है जब आप पैर पे खड़े होंगे आप लोगों से मिलोगे जब तक बात नहीं करोगे अपनी चीज को बेच नहीं पाओगे दिखा नहीं पाओगे तो आपके कोर्स का कोई वैल्यू नहीं रहेगा आपके बारे है मेरी दो ब्रांचेज है मेरी पनवेल और कल्याण हमारी दो ब्रांचेज है कल्याण में हमें लोगों तीन साल हो गए हमको और पनवेल में आठ साल से हम यहाँ पे पढ़ा रहे हैं। बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आ रहा है और मैं पनवेल के लोगों का आभारी हूँ कि उन्होंने मेरे पे इतना विश्वास किया अपने बच्चों का कैरियर मेरे हाथ में उनका शुक्र हूँ एन आई एफ डी ग्लोबल जी इंटरनल एग्जीबिशन है आणि प्रदर्शन जे आहे केलेले ते जे प्रोडक्ट्स आहेत ते सर्व आमच्या मुलाने जे शिकलेलं आहे त्याच्यावर त्यांनी ते प्रोडक्ट्स तयार केले होते आणि जे तुम्हाला इथे जेवढे कॉस्ट्युम्स जेवढे ड्रेसेस जेवढे गाऊन्स जेवढे सेट तुम्हाला दिसतात ते मुलांना इथे इन्स्टिट्यूटमध्ये बसून तयार केलेले ते सर्व आणि हे दोन दिवसासाठी एक्झिबिशन आम्ही लावले मुलांना इंटरॅक्टिव्ह हो व्हायला लोकांना लोकांशी लो भेटायला लोकांशी बोलायला त्यांना शिकण्यासाठी आम्ही एक प्रॅक्टिकल एक एक्सपिरियन्ससाठी ही एक प्रदर्शनी आम्ही तयार केली होती आणि शनिवारी आणि एकवारी दोन दिवस सकाळी बारा ते संध्याकाळी सात वाजेपर्यंत आहे कोणीही येऊ शकता आणि माझ्या तुम्हाला हात जोडून सर्वांना निमंत्रण आहे की तुम्ही सर्व इथे या तुमच्या आल्याने आमच्या मुलांना प्रोत्साहन भेटणार त्यांना असं वाटेल की त्यांच्या कामाला कोणतरी प्रोत्साहन करेल आला तुम्ही तुम्हाला सर्वांना हात जोडून माझ्या निमंत्रणे आमंत्रण देतो तुम्हाला सर्वांना की शनिवारी आणि एकवारी दोन दिवस आज आणि उद्या तुम्ही सर्व इथे या तुमची भेट माझ्यासाठी खूपच महत्वाची आहे